ये सब बताइए, खुराटों को भगाने के लिए कौन सा आप बता रहे हैं आसन? खर्राटे में उज्जयी प्राणायाम करने से खर्राटे में राहत मिलती है और थायराइड जैसी बीमारियां खत्म हो जाती हैं। कैसे करते हैं? आराम मिलते हैं। उसके लिए गर्दन को थोड़ा सा आगे की ओर झुका करके गहरी लंबी सांस लेकर के जीभ को तालू से टच करते हैं और जिस समय हम खर्राटे लेते हैं तो तालू हरकत महसूस होती है जीभ से लगाने पर। इसे देखिए।